दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बगल में आएगा बेल आइकन, उसको प्रेस कर लीजिए वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए। और अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक बटन को प्रेस करके लाइक कर लीजिए, ताकि हर टेक से रिलेटेड वीडियोस आपको सबसे पहले मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट आपका गाइड उज्ज्वल बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल गाइड फॉर टेक उज्ज्वल में। दोस्तों यहां पर एक फ़ोन को लेकर इतनी ज़्यादा हाइप बन चुकी है, मतलब उसके लिए लोग वेट कर रहे हैं, लोग छलांग लगाए दे रहे हैं बिल्डिंगों से। और यार मतलब मैं क्रेज़ देख रहा हूँ उस फ़ोन का, बहुत ज़्यादा है। और किस लिए? सिर्फ और सिर्फ एक हाईलाइट चीज़ के लिए, वो है 48 मेगापिक्सल का कैमरा। अब Redmi Note 7 जो फ़ोन है, जिसमें कि 48 मेगापिक्सल का कैमरा है, Redmi Note 7 और Redmi Note 7 Pro में 48 मेगा की मैं यहाँ पर आपको जो मेगापिक्सल की जो रियलिटी है वो इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो क्या है वीडियो, जाने इस वीडियो में बने रहिए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और अदरवाइज अगर आपने शेयर नहीं किया यार तो कर दीजिएगा यार, आपके भाई की हेल्प हो जाएगी, मेरी थोड़ी हेल्प हो जाएगी। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए जान लेते हैं। दोस्तों अगर बात करते हैं Redmi की, तो जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ पर आपको जो Redmi है Note 7 वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर चाइना में लॉन्च किया गया, और मैंने स्पेसिफिकेशन वीडियो पहली बनाई थी, आप लोगों ने देख ली होगी, नहीं देखी तो जाके देख सकते हो। मैं यहाँ पर सिर्फ कुछ चुनिंदा चीज़ों के बारे में बात करने वाला हूँ, बहुत जो मेन यहाँ पर फीचर्स है उसके बारे में बात करने वाला हूँ, स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करने वाला हूँ। तो Redmi Note 7 यहाँ पर लोग इसलिए ज़्यादा खुश हो रहे हैं क्योंकि वो फ़ोन सिर्फ आने वाला है 10,000 या 11,000 की प्राइस में, या 9,000 रुपये की प्राइस में आने वाला है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जो मेन हाईलाइट है वो है 48 मेगापिक्सल का कैमरा। अब यार अगर कोई बंदा सुनता भी है, अगर किसी को बताओगे भी कि ये फ़ोन मैंने लिया है 11,000 रुपये में, इसमें 48 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, तो वो शायद आपको बुरा भला भी कह देगा। क्योंकि यार किसी बंदे से भी कहोगे तो उसको बिलीव नहीं होने वाला कि एक फ़ोन में आपको 48 मेगापिक्सल का सॉरी आपको कैमरा मिल रहा है Redmi Note 7 में। और प्राइस भी ऐसा नहीं कि 40,000 50,000, सिर्फ और सिर्फ 12-11,000 या 10,000 रुपये। तो यार आप भी सुनते होगे तो आप ज़रूर ये बिलीव करते होगे कि यार कंपनी सिर्फ ये हाइप क्रिएट कर रही है, जो कि यहाँ पर मार्केट है स्मार्टफोन का उसको टक्कर दे रही है इसलिए, और ताकि वो मतलब जो हाइप है वो लोग ज़्यादा उसको क्रिएट करेंगे तो लोग ज़्यादा आकर्षित यहाँ पर उसकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे कि यार इसमें 48 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। मैं बता दूं कि मैं कुछ ऐसी बुराई नहीं कर रहा हूँ कि अगर आप में से काफ़ी लोग कहोगे कि भाई कुछ भी बता रहा है यार, झूठ बोल रहा है और अपने मन का बता रहा है, तो मैं ऐसा कुछ नहीं कर रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ फ़ोन बहुत अच्छा होने वाला है, मैं बेसब्री से वेट कर रहा हूँ। और अनबॉक्सिंग, हाँ मेन चीज़ जो है अनबॉक्सिंग, मैं उसको बहुत कोशिश कर रहा हूँ लाने को, तो जल्दी ही आपको अनबॉक्सिंग देखने को मिल जाएगी। तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको अनबॉक्सिंग देखनी तो चैनल से जुड़ जरूर जाना। और बात करते हैं Redmi Note 7 की 48 मेगापिक्सल की, तो बता दूं यार देखो 48 मेगापिक्सल, अब एक DSLR आप खरीदते हो जो कि एक 50 से 60,000 या अच्छे से अच्छा 80,000 रुपये का आपको मिल जाता है। और ये जो फ़ोन है ये आपको सिर्फ और सिर्फ मिल रहा है यार 11-12 हज़ार रुपये में। तो मेगापिक्सल मतलब 48 मेगापिक्सल से कुछ यहाँ पर फ़र्क नहीं पड़ता, वो सिर्फ एक सुनने में एक टर्म है मेगापिक्सल। जो मेन चीज़ है वो ये है कि उसकी क्वालिटी कैसी है, सेंसर की क्वालिटी कैसी है, और वो वैसी इमेजेस प्रोवाइड करा पा रहा है या नहीं। 48 मेगापिक्सल आपको जिसमें मिलेगा, जो फ़ोन में आपको मिलेगा Redmi Note 7 में, वो 48 मेगापिक्सल पेपर वाइज होगा, और अगर आप चेक करोगे तो 48 होगा, लेकिन जो क्वालिटी मिलेगी इमेज की वो 12 मेगापिक्सल ही आपको देखने को मिलने वाली है। तो ऐसा कुछ नहीं है। मैं इस चीज़ पे बिलीव करता हूँ कि यार खाली मेगापिक्सल बढ़ाने से कुछ नहीं होगा, क्वालिटी को इंप्रूव करो। इतने अच्छे स्पेसिफिकेशन दे रहे हो आप, तो ऐसा कुछ जरूरी नहीं कि Redmi Note 7 में 48 मेगापिक्सल होगा तभी लोग खरीदेंगे। स्पेसिफिकेशन बहुत अच्छे हैं यार, आप टाइप सी दे रहे हो, डिस्प्ले इतना अच्छा दे रहे हो, प्रोसेसर 660 दे रहे हो, तो लोग क्यों नहीं खरीदेंगे। प्राइस इतना अच्छा दे रहे हो, बैटरी इतनी अच्छी 4000 mAh की दे रहे हो, लोग क्यों नहीं खरीदेंगे भाई, जरूर खरीदेंगे। लेकिन खाली एक टर्म होता है ना 48, जिससे लोगों के अंदर हाइप क्रिएट हो जाती है कि हाँ भाई ये फ़ोन तो लेना है यार, क्वालिटी एकदम DSLR फेल हो जाएगा। तो ऐसा नहीं है, क्वालिटी आपको जैसी मिलती है स्मार्टफोन में अदर्स, वैसी स्मार्टफोन में अब मिलेगी। आप देखेंगे, आएगा तो चेक करा जाएगा कैसा होगा। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि 48 मेगापिक्सल आपको वैसी इमेज की क्वालिटी यहाँ पर नहीं मिलेगी। और अगर ऐसा होने लगा तो DSLR यहाँ पर बिकना बंद हो जाएंगे, और लोग सिर्फ 12-11 हज़ार रुपये का फ़ोन लेके मूवी बना दिया करेंगे। तो आप समझ रहे होगे यार, और बाकी स्पेसिफिकेशन बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है, और अनबॉक्सिंग को लेकर मैंने आप लोग को बता ही दिया है। तो मुझे यही कहना था कि 48 मेगापिक्सल, आप ये मत समझना कि एकदम खुश हो जाओ कि 48 मेगापिक्सल यार यही लेंगे तो मतलब अब फिर कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा नहीं है।
फ़ोन बहुत अच्छा है, बहुत बेहतरीन प्राइस है, बहुत अच्छे स्पेसिफिकेशंस हैं। ऐसे स्पेसिफिकेशन आपको इतने प्राइस में तो नहीं मिलेंगे और शायद ये 2019 का सबसे बेस्ट स्मार्टफोन भी हो सकता है। मेरे नज़रिए में बता रहा हूँ कि बेस्ट स्मार्टफोन भी हो सकता है इस प्राइस रेंज में, जो यहाँ पर 10,000, 13,000 या 14,500 रुपये है। लेकिन मेन चीज़ ये है कि 48 मेगापिक्सल, आप मत समझिएगा कि यार ये रियल है और फेक भी नहीं है, लेकिन हाँ उतनी बेहतरीन क्वालिटी आपको कैमरे पे नहीं मिलेगी। और मैं कह सकता हूँ ये, बाकी फ़ोन आने के बाद ही पता लगेगा। आपके क्या ओपिनियन है वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों अगर आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो, इसे प्लीज़ लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसमें रोजाना टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिएगा।